तो गाइस सबसे पहले इस इंस्टाग्राम की वीडियो को देखते हैं, उसके बाद इसके फनी कमेंट को पढ़ेंगे। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अरे बाबा! इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। तो चलिए शुरू करते हैं। 69 मिस कॉल फ्रॉम नासा। करे। इंडिया में टैलेंट की कमी नहीं। बात तो सही है। अब से यही करना पड़ेगा लगता है। सही बात। पीपल भी लाइक 7 करोड़।